टीआरडी में चयनित होने के लिए मैं टीआरडी का व्यक्त आभार करता हूं और यहां पर मौजूद सभी शायरों को मैं बार बार नमस्कार करता हूं। कटीले नैनों की कमान से एक उस्ताद शिकारी ने मेरे दिल का शिकार कर लिया। अफसोस तो इस बात का है, शिकार उसने किया और शिकारी होने का इल्जाम हम पे लगा दिया। हमें तो आपके संस्कारों ने लूटा, आपकी अदाओं में कहाँ दम था। मेरा दिल आप पे जाके तब रुका जब आपके लहजे में आदर्शों का प्रमाण था। लोग कहते हैं कि प्रेम को, प्रेम शब्द जो होता है वो पवित्र होता है मेरी नजरों में, और मैंने ये एहसास भी किया है कि बहुत ही पवित्र होता है। आदमी व्यक्ति से सुधरता ही चला जाता है। सबसे पहले मैं ये बोलूंगा कि अगर प्रेम शब्द गंदा या भद्दा होता तो मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम का दिल सीता के लिए धड़का नहीं होता। चाहत का मतलब एक पोयम है, चाहत का मतलब ये नहीं किसी लड़की का रास्ता रोका जाए, चाहत तो वो है जिसमें अपने दोस्त की खुशी के लिए रास्ता छोड़ा जाए। चाहत का मतलब ये नहीं कि किसी की इज्जत के साथ खिलवाड़ किया जाए, चाहत का मतलब यह है अपने और अपने दोस्त की माँ बाप के इज्जत का ख्याल रखा जाए। चाहत का मतलब ये नहीं कि अपनी जरूरतें पूरी की जाएं, चाहत का मतलब ये है अपना दोस्त रास्ता ना भटके जब इस भावना का ख्याल रखा जाए। इंसान और मर्द होने में तभी तो मजा है जब चाहत में इन विचारों का ख्याल रख के अपने किरदार को खरा उतारा जाए। किसी लड़की को माल और उसकी चाल को कमाल कहने में क्या रखा है, जो ज्ञान रूपी अमृत किताबों में रखा है। पढ़ो इन किताबों को, पढ़ो इन किताबों को, इन्हीं किताबों में तुम्हारी जिंदगी का गुलाब रखा है। माना आसमां को जमी और जमी को आसमां छू नहीं सकता, इन दोनों के बिना जीवन संभव हो ऐसा हो नहीं सकता। ए दोस्त तू मुझसे दूर है तो क्या हुआ, इस दिल की धड़कन तुम्हारी चाहत कम कर दे ऐसा कभी हो नहीं सकता। दूसरों की लव स्टोरी में भी हमें अपने दोस्त की फीलिंग आती है, हंसती है। हंसती है उनकी फ्रेंड, हमें अपनी याद आती है। होने लगता है उसकी आहटों का एहसास, हमें उसकी नटखट चंचलता पास होने का आभास करा जाती है। दूसरों की लव स्टोरी में भी हमें अपने दोस्त की फीलिंग आती है। भरी महफिल में भी सन्नाटा दिखता है, भरी महफिल में भी सन्नाटा दिखता है, पता नहीं क्यों उसके सिवा किसी पे दिल नहीं टिकता है। उसकी आहटों का खंजर सीधा दिल में चुभता है, पता नहीं क्यों उसका तीखा मिजाज भी अपना लगता है, भरी महफिल में भी सन्नाटा दिखता है। गुलाब की सुगंध बेला, बेला की सुगंध गुलाब, बनके कभी महक नहीं सकती, ये धड़कन हमारे दिल की है जनाब, तुम्हारे सिवा किसी दूसरे के लिए बहक नहीं सकती। वो बेवफा नहीं वफादार है, वो बेवफा नहीं वफादार है, उसे हमसे ज्यादा अपने माँ बाप से प्यार है। क्या गुलाब क्या गुलशन, ये दिल कुछ समझता ही नहीं है, अपने एक दोस्त के सिवा इस दिल में किसी को रखता ही नहीं है। क्यों ना आई हो अंबर से हुस्न की परी, अपने एक दोस्त के सिवा ये दिल किसी को ताजमहल कहता ही नहीं है। क्या गुलाब क्या गुलशन, ये दिल कुछ समझता ही नहीं है। बताओ तो सही क्या बात हो गई, नजर मिलने वाली इतनी घबरा क्यों गई। क्या आपको शक है कि हम आपको सरेआम कर रहे हैं, शायद आपको नहीं पता कि हम आपको बचा के अपने वजूद का पक्का ईमान कर रहे हैं। कंटक उसके चुभता हो, महसूस खुद को होता हो, खिलाफत उसकी क्या करना जो खुद के दिल में रहता हो। थैंक यू।